उंगलियों को चटकाना कई लोगों की आदत होती है, क्योंकि शायद उनको उंगलियां या बॉडी का कोई भी जॉइंट चटकाने में मजा आता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है दोस्तों कि हमारे जोड़ों में से ये चट चट की आवाज क्यों आती है जब भी हम उन्हें खींचते या दबाते हैं, और फौरन दोबारा वही सेम जॉइंट चटकाना चाहें तो वो क्यों नहीं चटकता? आइए देखते हैं। हमारी बॉडी में जॉइंट या जोड़ वो जगह होती है जहाँ दो हड्डियां आपस में कनेक्ट होती हैं, लेकिन ये दो हड्डियां कभी एक दूसरे को टच नहीं करती हैं, क्योंकि अगर ये एक दूसरे को टच करें तो आपस में घिस घिस के हड्डियों का चूरा बन जाएगा, जो कि सुनने में ही बहुत खतरनाक लगता है। तो इसीलिए हमारी हड्डियों के ऊपर एक कुशन चढ़ा हुआ होता है जिसे आर्टिकुलर कार्टिलेज कहते हैं, और चिकनापन बरकरार रखने के लिए ये आर्टिकुलर कार्टिलेज एक बहुत गाढ़े और चिपचिपे फ्लूइड से घिरा होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। अब आपके पूरे जॉइंट को एक मेम्ब्रेन ने घेरा हुआ होता है जिसे सिनोवियल मेम्ब्रेन कहा जाता है, और ये वही मेम्ब्रेन है जो कि सिनोवियल फ्लूइड बनाती है। अब जब हमारा कोई जॉइंट खिंचता या मुड़ता है तो जॉइंट की दोनों हड्डियां एक दूसरे से अलग हो जाती हैं, और इसकी वजह से सिनोवियल मेम्ब्रेन भी खिंच जाती है, जिससे उसके बीच में एक स्पेस बन जाता है जो कि प्रेशर को कम कर देता है। अब यहाँ खास बात यह है कि ये सिनोवियल फ्लूइड पूरा गैसेस से बना होता है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। अब जब प्रेशर कम होता है तो ये गैसेस अपना इंटरनल स्ट्रक्चर चेंज करती हैं, और जिससे ये बुलबुले बनाती हैं। तो दोस्तों, वो जो चटकने की आवाज आती है वो आपके सिनोवियल फ्लूइड में इन बुलबुलों के बनने से ही आती है। अब मजे की बात तो ये है कि अगर आप अपना कोई जॉइंट चटकाने के ठीक बाद इस जॉइंट का एक्सरे लेते हैं तो आपको सही में एक्सरे में बबल्स देखने को मिलेंगे, और इससे जॉइंट के बीच के स्पेस का साइज भी थोड़ी देर के लिए 15% तक बढ़ जाता है। फिर तकरीबन 20-30 मिनट लगते हैं इन गैसेस को फ्लूइड में वापस घुल जाने में, जिसकी वजह से आप एक बार जॉइंट को चटका के फौरन ही दोबारा नहीं चटका सकते। अब हालांकि इस विषय में बहुत ज्यादा रिसर्च तो नहीं हुई है, पर 2009 में डॉक्टर डोनाल्ड अंजर को इसी विषय में IG नोबेल प्राइज दिया गया था। वो इसलिए कि पिछले 50 साल से डोनाल्ड अपने बाएं हाथ की उंगलियां चटकाते थे, जबकि दाएं हाथ की उंगलियां उसने एक बार भी नहीं चटकाई थी। इससे उसके बाएं हाथ पे कोई फर्क नहीं पड़ा था। यानी डोनाल्ड ने प्रूव कर दिया था कि उंगलियां चटकाने से अर्थराइटिस नहीं होता। तो दोस्तों, उंगलियां चटकाना वैसे खतरनाक तो नहीं है, पर यह सबसे ज्यादा खतरनाक हो जाता है जब आसपास के लोग आपके उंगलियां चटकाने पे आपको घूर घूर के मार देते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें और शेयर भी करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आप सबसे फिर बहुत जल्द मिलता हूँ एक नए और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। बाय बाय।